પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી તેમની વિદેશ યાત્રાના આગામી તબક્કામાં ઓસ્ટ્રિયાના પ્રવાસી રાજધાની વીના પહોંચ્યા હતા. અહી પ્રધાનમંત્રીને ઓસ્ટ્રિયાના વિદેશ મંત્રી એલેક્ઝાન્ડર શેરનબર્ગે ઉષ્માભેર આવકાર આપ્યો હતો. તેમ જ એરપોર્ટ ખાતે રેડ કાર્પેટ ઉપર પ્રધાનમંત્રીનું ભવ્ય સ્વાગત પણ કરવામાં આવ્યું હતું. પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી રાત્રે ઓસ્ટ્રિયાના ચાન્સેલર કાલ નેહમર દ્વારા આયોજિત રાત્રિ ભોજનમાં પણ સામેલ થયા હતા આજે વિયેનામાં પ્રધાનમંત્રી ભારત ઓસ્ટ્રિયા વેપાર બેઠકને સંબોધિત કરશે ઉપરાંત ઓસ્ટ્રિયામાં પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી ઓસ્ટ્રિયાના રાષ્ટ્રપતિ એલેક્ઝાન્ડર વાન્ડ્રે તેમજ ચાન્સેલર કાલ નેહમર સાથે પણ સંવાદ કરશે से शुरू होगा जब प्रधानमंत्री निकलेंगे और यहाँ की फेडरल चास्लरी में पहुंचेंगे वहां पर गेस्ट बुक साइन करेंगे उसके बाद उनकी मुलाकात होगी अपने समकक्ष फेडरल चांसलर के साथ उनके साथ उनके वो बातचीत करेंगे एक व्यक्तिगत तौर पर भी और साथ में डेलीगेशन लेवल बातचीत भी होगी उसके बाद प्रेस स्टेटमेंट्स होगी जो इसमें वो बताएंगे पूरे विश्व को कि किस तरह की चर्चा हुई दोनों नेताओं के बीच में और फिर उसके साथ ही एक अलग सी जो कि पहले कभी नहीं हुई है उस तरह की एक मीटिंग होगी जिसे इंडिया ऑस्ट्रिया सीईओ मीटिंग कहा जा रहा है जिसमें कुछ चुनिंदा कंपनियां भारत से आई उनके नुमाइंदे आए हैं टॉप नुमाइंदे आए हैं सीईओ और इस तरह के उनके नुमाइंदे आए हैं तकरीबन दर्जन भर हैं वो लेकिन ऑस्ट्रिया की भी ऐसी ही काफी नीच टेक कंपनीज हैं और जो कि काफी उनके पहले से ही एक प्रेजेंस है भारत में साथ ही वो भी हैं जो प्रेजेंस बनाना चाहती हैं वो भी इसमें शामिल हैं और वो इनसे दुगनी से ज्यादा होंगे 28 उनके नुमाइंदे होंगे और ये आपस में भी चर्चा करेंगे फिर नेताओं को भी बताएंगे कि क्या वो सोचते हैं कि किस तरह से और भारत और ऑस्ट्रिया के संबंधों को खासकर जो कि व्यापार वाणिज्य के क्षेत्र में है उनको और आगे कैसे बढ़ाया जा सकता